जय जगन्नाथ सांग मैंने केमती अच्छा आपण मैंने आई होप आपण मैंने समस्ते भले थे सांग मैंने कहीं जेहेतु वर्षा लगिकी रही घरे घरे समस्त देह खराब एवं चलती मेनली छोट छुआ मान थंडा जर काश सब लगिकी रही एमती मो झील को कफ कोल्ड हो जाए जेहेतु सी स्कूल भी जापारुनी तार फर्स्ट यूनिट टेस्ट चलती किंतु तार बंद हो गला यूनिट टेस्ट दबाटा आ जेहेतु ता देह भल नहीं तो पार्टी भी भल लगुनि से दरकार भी टेस्टी टेस्टी खाइबा तार डिमांड हिसाब रे मु आज बनी तार फेवरेट भेज पुलाओ आउ से बहुत सारा प्रोटीन ऐड करी छोट छुआ जेहेतु तार एव्री मील रे मु ट्राए करे देवाई प्रोटीन से भेज रो कि नॉन भेज रो जेहेतु एबे श्रावण मास चलची नॉन भेज तो होनी से मु प्रेशर कुकर आज बनई एमती भी मु पुलावटा मेनली प्रेशर कुकर बनाए घी ऐड करके आज तेल टिके माने रिफाइंड ऑयल देकी बनई रिफाइंड ऑयल गरम होला परे सुखिला लंका जीरा आउ तेजपत्र गोटा गरम मसला पकेदेली तापर सेटा टिके होला परे पियाज को काटिकी भल भाबरे भाजिला परे गोल्डन ब्राउन करिकी सेतिरे गाजर को क्यूब करी काटिकी पकेइथिली तापर पनीर सोयाबीन एमती पकेकी लुण देकी ताको टिके भाजिला परे मु आगरू चावल को भल भाबरे धोईकी बतुरेकी रखी देथिली आधा घंटे तापर ताको छाणीकी रखी देथिली तापर से चावल को ऐड करके भल भाबरे भाजी नबा आ गोटे कथा सांग माने आपण माने जत्तेबेले भी प्रेशर कुकर रे बनेबे पुलाव ए टाइप रो तो पानी रो मेजरमेंट टा सब बेले ठीक रखिया दरकार आ पानी टा को भल भाबरे गरम कर देबे ताहाले ठीक रहइबो आपण माने जेतिकी चावल नेबे तार डबल पानी नेबे तो परफेक्ट आपणक पुलावटा पूरा खिला खिला होगी रही सब पानी ऐड कर सारा पर टिमु होममेड गरम मसला गोटे चामच पकईदी माने टी स्पून आउ चीनी 2 चामच पकईदी जमती कि टिके हल्का स्वीटनेस रहिबो पुलावटा भल लागिबो खाइबा पे तापरे मु प्रेशर कुकर लिड बंद करके हाई रे 2टा सीटी दे देली तापर देखंतु मोर पुलावटा केमती पूरा परफेक्ट हेची खिला खिला डिश रे कला भलिया आपण माने पानी रो जदी मेजरमेंट ठीक रखिबे ना सांग माने ताले आपणक पुलावटा पूरा ए भलिया खिला खिला रहिबो तो मो झील को तो पुलाव बहुत टेस्टी लागिथिला जदि आपण मानक मो वीडियो भलो लागला सांग माने निश्चय कमेंट माध्यम रे जणेबे आ गोटे लाइक मध्य कर देबे रहिली धन्यवाद।